नमस्कार, आप જોઈ રહ્યા છો ન્યૂઝ 18 ગુજરાતી. હું છું સિદ્ધાર્થ ધોળક. કયા દિવસ બની તમામ મહત્વની ખબરો પર કરી નજર સમાચાર સુપરફાસ્ટમાં. ગુજરાતમાં કોરોના વાયરસે મચાવ્યો હાહાકાર. છેલ્લા 24 કલાકમાં કોરોનાના નવા 12,064 કેસ. એક જ દિવસના 119 દર્દીઓ કોરોનાથી મોત. રાજ્યમાં કુલ 146,385 એક્ટિવ કેસ, જેમાંથી 775 વેન્ટિલેટર પર. 1,45,610 દર્દીઓની હાલત સ્થિર. રાજ્યમાં 8,154 દર્દીઓના મૃત્યુ. અમદાવાદ જિલ્લામાં કોરોનાથી 24 કલાકમાં 3,837 દર્દીઓ સંક્રમિત થયા. એક જ દિવસમાં 17 દર્દી બન્યા કોરોનાનો કોળિયો. સુરતમાં કોરોનાના નવા 24 કલાકમાં 1,209 કેસ. 12 દર્દીના નિપજ્યા મોત. સુરત શહેરમાં 903, ગ્રામ્ય વિસ્તારમાં 306 દર્દી કોરોના પોઝિટિવ. અમદાવાદ માટે રાહતના સમાચાર. 1200 બેડની સિવિલ હોસ્પિટલમાં એમ્બ્યુલન્સની લાઇન ઘટી. થોડા દિવસ પહેલા 100-150 એમ્બ્યુલન્સની દર્દીઓની ભરતી કરવા માટે લાગતી હતી લાઇન. 1200 બેડની સિવિલમાં ગુરુવારે 150 જેટલા દર્દીઓને ભરતી કરવામાં આવ્યા. 1200 બેડની હોસ્પિટલ સહિત મેડિસિટીની કુલ 6 હોસ્પિટલમાં 2300 દર્દીઓ દાખલ. 10થી વધુ વેન્ટિલેટર પણ ખાલી હતા. અમદાવાદ સિવિલ હોસ્પિટલમાં એકાએક 108નું વેઇટિંગ ઓછું જોવા મળ્યું, તો બીજી તરફ મણિનગરના ફૂટબોલ ગ્રાઉન્ડમાં કરાવવામાં આવતા આરટીપીસીઆરની લાઇનમાં પણ ઘટાડો જોવા મળ્યો. આ તરફ રાજકોટ શહેર માટે પણ રાહતના સમાચાર. કોરોના કેસમાં સતત ઘટાડો જોવા મળ્યો. ચૌધરી હાઈસ્કૂલ મેદાન ખાતે એમ્બ્યુલન્સ તેમજ ખાનગી વાહનોની કતારો જોવા નથી મળતી. કેસ ઘટતા કોરોના દર્દીઓને મળી રહી છે તાત્કાલિક સારવાર. લોકોની લાઇનમાં ઉભા નથી રહેવું પડતું. તંત્ર દ્વારા ચૌધરી હાઈસ્કૂલ મેદાન ખાતે 200 બેડની ઓક્સિજનયુક્ત સુવિધા ઊભી કરવાનો નિર્ણય મોકૂફ રખાયો. એક બાજુ કેસ ઘટ્યા તો કેટલીક જગ્યાએ લોકો બેદરકાર જોવા મળ્યા. દાહોદના ધાનપુરમાં લગ્ન પ્રસંગમાં પોલીસની રેડ. સોશિયલ ડિસ્ટન્સના ધજાગરા ઉડ્યા. 500 કરતા વધુ લોકો ભેગા થતા પોલીસે કરી કાર્યવાહી. કોરોના બેફામ થયો હોવા છતાં અમદાવાદના ખોખરામાં એક જાન નીકળવી હોવાનો વિડીયો સામે આવ્યો. જયંતિલાલ વકીલની ચાલીમાંથી નીકળેલી જાનમાં વરરાજા ખુલ્લી જીપમાં ઠાઠથી નીકળતા દેખાયા. વરરાજાની જીપ આગળ ડીજે વાગતું હતું. લોકો ડાન્સ કરતા નજરે પડ્યા. સરકારે 50 માણસની પરવાનગી આપી હોવા છતાં ભરઘોડામાં 100 લોકો દેખાયા. આ તરફ અમદાવાદમાં પણ અંતિમ યાત્રામાં 100થી વધુ લોકોના ટોળા જોવા મળ્યા. નનામી લઈને જતા હતા તે સમયે લોકોના ટોળા દેખાયા. એટલું જ નહીં, લોકોએ રીતરિવાજ મુજબ નનામી રસ્તા પર ફેરવી ફટાકડા પણ ફોડ્યા. મુખ્યમંત્રી રૂપાણીએ ગુજરાતમાં કોરોનાની સ્થિતિ સુધરતી હોવાનો મત વ્યક્ત કર્યો. સાથે રાજ્યમાં સૌના સહયોગથી 1,00,000થી વધુ બેડની સુવિધા, ઓક્સિજન તેમજ 57,000 આઈસીયુ બેડની સુવિધા ઊભી થઈ હોવાની વાત કરી. તાપીમાં એક સગર્ભા મહિલા હોસ્પિટલ બહાર 3 કલાક સુધી રજળી. મહિલાનું ઓક્સિજન લેવલ ઘટતા તેને વ્યારા હોસ્પિટલ લઈ જવાય રેફર કરાઈ હતી, જોકે સગર્ભા મહિલાને હોસ્પિટલમાં દાખલ ન કરાઈ. સુરતના રાંદેર વિસ્તારમાંથી રેમડેસિવિર ઇન્જેક્શનની કાળાબજારી પકડાઈ. અડાજણની માલવ્યા હોસ્પિટલની મહિલા કર્મચારી 3 ઇન્જેક્શન સાથે પકડાઈ. વડોદરામાં વધુ એકવાર ઓક્સિજન માટે કતારો. નવલખી મેદાનમાં જ ઓક્સિજન માટે વાહનોની લાઇન. નવલખી ફિલિંગ સ્ટેશન પ્લાન્ટ ખાતે લાઇન લાગી. આજે વડોદરામાં 7 ટન ઓક્સિજનની કટ. હિંમતનગર સિવિલમાં જોવા મળી એમ્બ્યુલન્સની લાઇન. 15થી વધુ 108 અને 55થી વધુ ખાનગી વાહનોની કતાર જોવા મળી. લોકો 108 તેમજ જમીન અને ખાટલામાં પણ સારવાર લેતા દેખાયા. હિંમતનગરમાં કોરોનાના દર્દીઓ સિવિલ હોસ્પિટલ બહાર જ સારવાર લેવા મજબૂર. હોસ્પિટલમાં બેડ ખાલી ન હોવાથી હોસ્પિટલની બહાર વાહનોમાં અપાઈ રહી છે સારવાર. 400 બેડની હોસ્પિટલ છે ફૂલ. ભાવનગરના ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં કોરોના કેસ વધતા 5 ગામોને સંપૂર્ણપણે કન્ટેનમેન્ટ ઝોન તરીકે જાહેર કરાયા. કલેક્ટરે જાહેરનામું બહાર પાડી ગામોને કન્ટેનમેન્ટ જાહેર કર્યા. બનાસકાંઠાના આસેડા ગામમાં સરપંચ સહિતની યુવા ટીમે શાળામાં જ દર્દીઓની સારવાર શરૂ કરાવી. દર્દીઓની સંખ્યા સતત વધતા શાળાના એક એક રૂમમાં 7-8 ખાટલા ગોઠવી દેવાય. જૂનાગઢ સિવિલ હોસ્પિટલમાંથી 2 કોરોના સંક્રમિત કેદી ફરાર. બાથરૂમની જાળી તોડી પાઇપના સહારે નીચે ઉતરી ફરાર. કેદીઓને પકડવા નાકાબંધી કરાઈ. કોરોનાના કહેર વચ્ચે અમદાવાદમાં આવેલું જીવન સંધ્યા વૃદ્ધાશ્રમ લોકડાઉન જાહેર કરાયું. બહારથી આવતા લોકો માટે આશ્રમમાં પ્રવેશ બંધી અને અંદર રહેતા વૃદ્ધોને બહાર જવા દેવામાં આવતા નથી. તબીબ શિક્ષક એસોસિએશને સરકાર સાથે બેઠક બાદ પ્રતિક ઉપવાસ સમિતિ લેવાની કરી જાહેરાત. ગૃહરાજ્યમંત્રીના આશ્વાસન બાદ હડતાલ સમેટાઈ. પડતર માંગણીઓને લઈને યોજાઈ હતી બેઠક. વડોદરા એસએસજી હોસ્પિટલના લેબ ટેકનિશિયનનું ડીન અને સુપ્રિન્ટેન્ડન્ટને આવેદનપત્ર.
कायमी करवानी मांग साथे रजूआत करी। 8 वर्ष वीत्या छता नथी कर्या कायमी, मांग नहीं संतोषाय तो हड़ताल पर उतरवानी आपी चीमकी। तबीब शिक्षकों बाद हवे लैब टेक्निशियन अने लैब असिस्टंट नी हड़ताल नी चीमकी, कायमी करवानी मांग सहित अन्य पड़तर मांगणीओ, मांगणी नहीं संतोषाय तो आगामी 17 मेथी अचोक्कस मुदत नी हड़ताल नी चीमकी। अमदावाद में डीआरडीओ द्वारा निर्मित धन्वंतरी कोविड हॉस्पिटल में हवे सेना की मदद लेवाशे। भारतीय नौकादल 90 डॉक्टर, नर्सिंग स्टाफ और पैरामेडिकल स्टाफ ने धन्वंतरी हॉस्पिटल खाते मोकलाया। राजकोट सिविल हॉस्पिटल सुप्रिंटेंडेंट राधेश्याम त्रिवेदी म्यूकोरमाइकोसिस वत्ता केस मामले निवेदन। सिविल हॉस्पिटल में अलग 30 बेड वोर्ड उभो करायो, कोरोना पॉजिटिव दर्दी ने असर थाय तो तेनी सारवार कराशे। अमदावाद में कोरोना वॉरियर्स संक्रमित थता इंस्टिट्यूट ऑफ किडनीज डिजीज एंड रिसर्च सेंटर में दाखल था, हवे तमाम साजा थता हॉस्पिटल स्टाफे भव्य विदाय आपी, तिलक और फूलहार पहेरावी विदाय अपाई। दाहोद में सुखसर सामूहिक आरोग्य केन्द्र में दर्दी परिवार नो हुबाड़ो, दर्दी सारवार दरमियान मौत थता परिवारे ठालव्यो रोष, लेबोरेटरी कांच पण तोड्या, पोलीसे स्थल पर पहुंची मामलो थाळे पाड्यो। साणंद में ऑक्सिजन साथ 35 बेड कोविड केर सेंटर करायु शुरू, जेमा केटलाक लोको स्वस्थ थईने डिस्चार्ज थया। गाम में युद्ध कमिटी बनावी लोको में जागरूकता फैलावा पण प्रयास। पाटणना धारपुर में कोरोना केस वध्या, धारपुर कोविड हॉस्पिटल में वधु 50 बेड व्यवस्था कराई, ऑक्सिजन की सुविधा साथ 50 बेड शुरू कराया, हॉस्पिटल ने रोजनो मळे छे 20 टन ऑक्सिजन। अरवलीना शीनावाड़ में पीएचसी में आइसोलेशन वोर्ड शुरू करायो, न्यूज 18 गुजराती अहेवाल की असर, 8 बेड साथ आइसोलेशन वोर्ड शुरू, अहेवाल बाद नव स्टाफ पण फाळवायो। नर्मदा जिल्ला में कोरोना केस में वधारो थता जिल्ला की वहीवटी टीम लागी कामे, 100 बेड की जगह 200 बेड करवामां आव्या, साथ आरटीपीसीआर टेस्टिंग लैब शुरू करवामां आव्यो। पंचमहाल सुरेली ग्राम पंचायत सरपंच की मोटी जाहरात, गामना 18 वधु वय धरावता लोकोए वेक्सिन ना 2 डोज लीधा हशे, एनो वर्ष 2021-22 में वेरो माफ कराशे। अरवलीना मोडासा अर्बन हेल्थ सेंटर में फरी एक बार कोरोना रेपिड टेस्ट किट खूटी, मात्र 25 किट ज आपता अनेक लोग परेशान था, कलाकों गर्मी में उभा रही लोगों ने परत फरव पड़ो। नर्मदा जिल्ला ना राजपीपळा में आदिवासी में हजू पण रसी ने लईने भारे भ्रम, मोटा भागना आदिवासी रसी लीधी नहीं, तेओ एवुं माने छे के रसी लेवाथी मरी जवाशे। कोरोना की चेन तोड़वा लोगों ने मास्क पहेरवा सतत अपील, आरोग्य विभागे मोरबी में पपेट शो नो वीडियो बनाव्यो, तमाम नागरिकों ने मास्क पहेरवा माटे अपील कराई। अमदावाद में आज थी तमाम ऑप्टिकल शॉप खुली छता अमदावादियों ने हशकारो थयो, चश्मा की दुकान बंद होवाने कारणे अत्यार सुधी घणा लोको थई रह्या था परेशान। राजकोट में लॉकडाउन मुद्दे वेपारियों विरोध, केटलाक वेपारियों संपूर्ण लॉकडाउन समर्थन में, अन्य वेपारियों दुकान खोलवानी मांग करी, आर्थिक स्थिति नबड़ी होवाथी वेपारियों में रोष। मंदिर 25 मे सुधी बंद रहेशे, भक्तों माटे मंदिर बंद रहेशे, कोरोनाना कारणे मंदिर ट्रस्ट नो निर्णय। कोरोना में खेड़ा की मध्यस्थ सरकारी बैंक मदद आई, बैंके 1 करोड़ 20 लाख दान कर, ऑक्सिजन प्लांट और आधुनिक एम्ब्युलेंस करू दान। लक्ष्मीनारायण देव युवक मंडल गोधरा द्वारा निःशुल्क टिफिन सेवा शुरू कराई, 70 थी वधु युवक युवतियों पोताना रोजिंदा काम साथ कोरोना दर्दियों सुधी पहुंचाड़े भोजन, रोजना 300 जेटला टिफिन पहुंचाड़ी आपे सेवा। राजकोटना त्रंबा गामे रहता पूर्व सरपंचे कोरोना काल में करी सेवा, मुरजीभाई खूंटे मफत में स्मशान में फरज बजावी, मानव सेवा एज प्रभु सेवा सूत्र ने चरितार्थ कर। बहुचराजी शंकरपुर सिविल हॉस्पिटल में फरज बजावता डॉक्टर मिलाव पटेल खरा अर्थ में कोरोना वॉरियर साबित थता, माता पिता कोरोना से संक्रमित होवा छता सतत 5 दिवस कोविड हॉस्पिटल में बजावी रहा है फरज। आणंद की श्रीकृष्ण हॉस्पिटल में कोरोना दर्दी भारे धसारो, दर्दी परिवारजनों माटे वड़ताल स्वामीनारायण मंदिरे निःशुल्क टिफिन सेवा शुरू करी, दररोजना अंदाजे 2000 टिफिन पहुंचाड़ी करी रहा है सेवा। द्वारका जिल्लाना खाण खनिज विभागे 3 करोड़ 55 लाख की कोरोना माटे सहायनी जाहरात करी, कोरोना सामे लड़वा जरूरी विविध सामग्री माटे मददनी करी जाहरात। सीएम ना अध्यक्ष स्थाने मळेली कोर कमिटी की बैठक में लेवायो निर्णय, कोविड सारवारना अद्यतन साधनों खरीदवा राज्यना दरेक धारासभ्य की ग्रांट में ओछा में ओछा 50 लाख फाळवामां रहेशे। अमदावाद ने एएमसी सॉलिड वेस्ट विभाग की कार्यवाही, शहर जोधपुर गाम पास आवेल अमेजॉन सेलर सर्विस एकम ने सील कर, 100 थी वधु लोग अहीं उपस्थित होवाथी कार्यवाही कराई। भावनगर में सरकारी जाहरनामु प्रसिद्ध होवा छता दुकान खोली बैठा व्यापारी सामे कार्यवाही, महानगरपालिकाए 4 दुकाने सील कर, नियमों भंग बदल कार्यवाही कराई।
अमदावाद में पेट्रोल डीजल भाव में वधारो। पेट्रोल में 41 पैसा और डीजल में 47 पैसा वधारो। पेट्रोल भाव 88 रुपया 37 पैसा, डीजल भाव 88 रुपया। पश्चिम बंगाल में हिंसा ने लई भाजपा विरोध। वलसाड़ में भाजपे विरोध प्रदर्शन कर्यु। बंगाल हिंसा में जवाबदार लोग सामे कार्यवाही करने मांग कराई। पश्चिम रेलवे अमदावाद आती जती ट्रेन ने लई लीधो निर्णय। प्रवासी की संख्या घटता 14 ट्रेन रद्द करी। 6 ट्रेन की फ्रीक्वंसी घटाड़वामां आवी। कोरोना ने लीधे ट्रेन में प्रवासी की संख्या घटी। हवामान निष्णात अंबालाल पटेल की आगाही। राज्य में 17 मे बाद आखरी गर्मी पड़े। 17 मे बाद 44 डिग्री तापमान पहुंची जैसे। मे महीना में अंत में वावाजोड़ा सक्रिय थशे। खातर में वधेला भाव वधारा ने लई खेडूतो परेशान। सामाजिक कार्यकर साथे मळीने खेडूतोए शुरू कर्या धरना। खेडूतोना दीवा माफी अंगे पण करी मांग। रासायणिक खातरों में थयेल भाव वधारा परत खेंचवा रजूआत। मोरबी मार्केटिंग यार्डना चेरमेन अने कृषि डिरेक्टर प्रधानमंत्री ने करी रजूआत। कच्छ में उनाळा पाकना वावेतर में वधारो थयो। गत वर्ष की तुलनाए आ वर्षे वधारो। जिल्ला में अंदाजे 28,655 हेक्टर में वावेतर करायो। गत वर्षे हतुं 27,000 हेक्टर वावेतर। आणंदनी अमूल डेरीए पशुपालकों ने दूधना खरीद भाव में वधारो कर्यो। प्रति लीटर खरीद भाव में 1.54 रुपया वधारो कर्यो। सूरतना पांडेसरा विस्तार में होबाळो। इंडस्ट्रीयल दुकान पर कर्यो पत्थरमारो। दारूनी महफिल करता लोगों ने टकोर बाद बबाल। बुटलेगरोना माणसोए पत्थरमारो कर्यो। पुलिस विभागे कार्यवाही हाथ धरी। राजकोट में पिताए बाळकों ने झेर पीवड़ावाना केस में एसओजी ने तपास सौंपाई। वकील आर डी वोरा और दिलीप कोराट विरुद्ध पण गुनो नोंधवामां आव्यो। नर्मदाना राजपीपळा में पब्लिक हॉस्पिटल बोगस डॉक्टर भावेश सामे फरियाद। अत्यार सुधी में 200 थी वधु दर्दियों स्वास्थ्य साथ चेड़ा कर्यानो आरोप। तबीब ने पकड़ी पुलिसे वधु कार्यवाही हाथ धरी। द्वारका में घर में एकमात्र कमाता व्यक्ति कोरोना की मौत। परिवार त्रण सभ्यों आपघात। पति मौत बाद पत्नी और बे पुत्र सामूहिक आपघात। झेर दवा पीने परिवार मौत ने वालू कर। अमदावाद में 22 वर्षना युवक तेना घर में मृत हालत में मिली आया। घोड़ासर की अमन हॉस्पिटल में करते तो काम। समग्र मामले पुलिस हाथ धरी तपास। 19 वर्षीय युवती की तीक्ष्ण हथियारों की हत्या। युवती 23 महीना रोज थाना था लग्न। पिता और काका की जमीन मुद्दे चालती बबाल मुद्दे हत्या थयानी माहिती। मोरबीना हळवद में नर्मदा केनाल में एक युवान डूब्यो। तरवैयाओं केनाल में डूबेला व्यक्ति मृतदेह ने बहार काढ्यो। आ तरफ कारखाना में काम करते रत्न कलाकार ज 35 लाख की हीरा की चोरी करी फरार। चोरी की घटना सीसीटीवी में कैद। सूरत की घटना। अमदावाद में चोरी गुना में वेजलपुर पुलिस 7 आरोपी की करी धरपकड़। जुहापुरा में ज्वेलरी शॉप में 3,40,000 की थी थी चोरी। पुलिस 2 लाख मुद्दामाल जप्त कर। सूरत सचिन विस्तार में दारू वेचाण वीडियो वायरल। वीडियो वायरल थता पुलिस दौड़ती थी। अगाऊ पांडेसरा विस्तार दारू वेचाण वीडियो थोड़ा वायरल। गंभीर बीमारी थी पीड़ाता 5.5 महीना धैर्यराज ने अमेरिका थी रुपया 16 करोड़ इंजेक्शन लावी लगावायो। जोलगेन अस्मा नामनु इंजेक्शन अपाता हवे धैर्यराज जोखम थी बाहर। राजस्थान गुजरात वच्चे तमाम सरहदों कराई सील। राजस्थान में 14 दिवस संपूर्ण लॉकडाउन पगले निर्णय। तमाम लग्न प्रसंगों पर परम प्रतिबंध। 31 मे सुधी राजस्थान में लग्न प्रसंगों पर प्रतिबंध। राजस्थान थी गुजरात में जान आवी के नहीं जई शके। आवश्यक सेवाओं सिवाय संपूर्ण लॉकडाउन। राजस्थान में संपूर्ण लॉकडाउन लागू। 10 मे थी 24 मे सुधी संपूर्ण लॉकडाउन। तमाम परिवहनों की अवर जवर पर प्रतिबंध। एक गाम में बीजा गाम के शहर में जवा पर प्रतिबंध। हवे गोवा में प्रवेश करवा माटे आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट फरजियात। 10 मे थी लागू पड़शे नियमों। बॉम्बे हाईकोर्ट की गोवा बेंच नो राज्य सरकार ने आदेश। उत्तर प्रदेश में कड़क लॉकडाउन लागू। 10 मे सुधी लागू है लॉकडाउन। मुरादाबाद में लोग कर रहा है नियमों पालन। उत्तर प्रदेश में रामपुर में रात्रि समय पुलिस अनेक वाहनों ने पकड़ा। लॉकडाउन में रात्र फरता लोगों ने दंड फटकारियों। जिला एसपी खुद तपास में जोड़ाया। आगरा में कोरोना केर बढ़ता तंत्र एक्शन में। लोगों ने घर में रहवा अपील करी। मात्र जरूरी चीज वस्तुओं की दुकानों खुली रहे। तमाम जगह बंद नो ऐलान। उत्तर प्रदेश ना नोएडा में सिक्योरिटी वधाराई। कोरोना ने कारण पुलिस लोगों की करी रही है तपास। जरूर वगर फरता लोगों सामे कार्यवाही कराई। उत्तर प्रदेश ना प्रयागराज में लोग बेदरकार बनया। नियमों नहीं करी रहा पालन। मास्क वगर फरी रहा है लोग। केरल में 8 मे थी 16 मे सुधी संपूर्ण लॉकडाउन लागू। राज्य मुख्यमंत्री करी जाहरात। कोरोना वधता केस ने लेने सरकार नो निर्णय। कोरोना ने लेने इम्फाल में सख्त बनी पुलिस। कड़क नियमों कारण रस्ताओं सुमसाम दिखाया। जरूर वगर फरता लोगों ने दंड फटकारियों।
आंध्र प्रदेश और तेलंगाणा बॉर्डर पर पुलिस की तपास, कोरोना केस वधता जिला एसपी खुद तपास में लाग्या, बॉर्डर थी आवता जता तमाम वाहनों की तपास। जेल में कोरोना की स्थिति ने लईने सुप्रीम कोर्टे व्यक्त करी चिंता, कोर्टे कहूं मोटाभागना जेल कैदीओथी भरायेला है, तो वरिष्ठ वकील कोलिन गोंसलवाए कहूं कि कैदीओ ने जामीन पर छोड़ी मुकवा जोईए। अमेरिका ने चीफ हेल्थ एक्सपर्ट डॉक्टर फाउची की सलाह, भारत में लॉकडाउन लगावानी आपी सलाह, सीएनएन न्यूज 18 की साथे बातचीत में डॉक्टर एंथनी फाउचीए आ सलाह आपी छे। कोरोना की चेन तोड़वा लॉकडाउन जरूरी होवानो फाउचीनो मत, बे त्रण के चार सप्ताह लॉकडाउन पर डॉक्टर फाउचीए मुक्यो भार, तो साथ ही वधुमां वधु रसीकरण पर भार मुक्यो। कोरोना रसी ने लईने आरोग्य विभाग नुं निवेदन, केन्द्र सरकारे राज्यों ने संघ प्रदेशों ने 17,35,00,000 रसी ना डोज आप्या, 90,00,000 थी वधु डोज हजु पण राज्यों ने संघ प्रदेश पासे उपलब्ध। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी की कांग्रेस ना सांसदों साथे बैठक, कोरोना ने लई सांसदों साथे चर्चा विचारणा, सांसदों ने पोताना मत विस्तार में कोरोना अंगे करेली कामगीरी अंगे रिपोर्ट आपवा जणाव्युं। जम्मू काश्मीर ना पूंछ में आर्मी द्वारा वैक्सीनेशन कैम्प की शुरुआत कर 45 वर्ष की उपर रसीकरण, आर्मी पूर्व अधिकारी परिवार माटे मफत वैक्सीनेशन कार्यक्रम। नेधरलैंडे भारत ने मदद करी, 49 वेंटिलेटर 100 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर ने लईने विमान दिल्ली पहुंचू, विमान में अनेक मेडिकल सामग्री मोकलाई। स्विट्जरलैंड थी पण भारत माटे मदद आवी, स्विट्जरलैंड ना सरकारे भारत ने 600 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर 50 वेंटिलेटर सहित अनेक मेडिकल सामग्री डोनेशन में आपी। ओडिशा की राउरकेला कंपनी लिक्विड ऑक्सीजन की करी रही है सप्लाय, पोताना ट्रांसपोर्टेशन पर देश 10 राज्यों में ऑक्सीजन की करी रही है सप्लाय। जम्मू काश्मीर ने राजौरी में ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर प्लांट नखायो, आ प्लांट में 1000 एलपीएम ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर की सुविधा, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में कोरोना दर्दियों सुविधा। उत्तर प्रदेश ना आगरा में कोरोना नो केर वध्यो, ऑक्सीजन की अछत वच्चे लोको थई रह्या छे परेशान, लोगों ने समयसर नहीं मिली रही सारवार। उत्तर प्रदेश ना मेरठ में कोविड हॉस्पिटल में आरोग्य कर्मी डांस करता नजरे पड़ा, कोरोना दर्दियो तनाव दूर करवा तबीबों हिंदी गीतों पर डांस कर्या। दिल्ली में आम आदमी पार्टी ना धारासभ्य प्रवीण कुमार लोगों की करी रह्या छे मदद, कोरोना काल में लोगों ने मफत ऑक्सीजन सिलिंडर की वहेंचणी, सिलिंडर रिफिलिंग की पण सुविधा उपलब्ध। हैदराबाद में केटलाक युवानों सेवा में लाग्या, मात्र एक फोन करता ज पहुंचाड़े छे राशन, जरूरियातमंद लोगों ने एक फोन पर 25 किलो चोखा मफत। तमिलनाडु में लोगों दारू की दुकान चालू राखवा मांग करी, कर्फ्यू ना समय में सांजे दारू की दुकान खुली राखवा लोगों की सरकार पास थी मांग। जम्मू काश्मीर राजौरी में कोरोना नाश करवा नमाज अदा कराई, मुस्लिम समुदाय लोग मस्जिद में नमाज अदा करी। समाचार सुपरफास्ट में अत्यारे बस आटलू ज, आप जोता रहो न्यूज 18 गुजराती।